ये जिस कोठी में जूम करके दिखाएं जी, हर टोटली सारे मैंने उगाए हैं। आई होप आप लोग को पसंद होंगे मेरे फ्लावर्स। काशी Thank you.
ਜਦੋਂ ਗਾਹਕ ਨਾ ਪਾਏ ਫਿਰ ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਲੂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਾਈ। ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਵੀਰਵਾਰ ਤੋਂ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, 3 ਦਿਨ ਗਾਹਕ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, 3 ਦਿਨ ਪੈਂਦਾ। ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਤੱਕ ਕੰਮ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣਾ। ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ, ਮੌਸਮ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੈ। ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਯਹਾਂ ਪਰ ਕੋਈ ਗਰਮੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕੁਛ ਐਸਾ ਹੈ। ਸਾਹਿਲ ਸਮੁੰਦਰ ਤੋਂ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਯਹਾਂ ਮਲੇਸ਼ੀਆ ਕਾ ਮੌਸਮ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੋਣੇ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਜੋ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਗਰਮੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂ, ਧੂਪ ਮੇਂ ਗਰਮੀ ਹੈ, ਅਗਰ ਆਪ ਧੂਪ ਮੇਂ ਖੜੇ ਹੋਗੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਗਰਮੀ ਲੱਗੇਗੀ, ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਆਪ ਕਿਸੀ ਦਰਖਤ ਕੇ ਸਾਏ ਕੇ ਨੀਚੇ ਆ ਜਾਤੇ ਹੈ, ਸ਼ੈਡੋ ਕੇ ਨੀਚੇ ਆ ਜਾਤੇ ਤੋ ਵੋ ਜੋ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਗਰਮੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗੀ ਆਪਕੋ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਗਰਮੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗੀ, ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਮੌਸਮ ਹੈ। ਔਰ ਦੇਖੇ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਬੈਠੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਲੋਕ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ, ਟਿਕਟ ਕਰ ਰਹੇ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕਿਸਮ ਕਾ ਵਿਊ ਹੈ। ਆਈਏਗਾ, ਇੰਜੋਏ ਕੀਜੀਏਗਾ, ਔਰ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਤੋ ਲਾਈਕ ਕਰ ਦਿਓ, ਤੁਹਾਡੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਨਾ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਯੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਬ੍ਰਿਜ ਬਣਾ ਹੁਆ ਹੈ, ਤੋ ਉਸ ਸਾਈਡ ਮੇਂ ਜੋ ਹੈ ਆਈਲੈਂਡ ਹੈ ਛੋਟਾ ਸਾ। ਯੇ ਬ੍ਰਿਜ ਸੇ ਆਪ ਜੋ ਹੈ ਉਸ ਪਾਰ ਜਾ ਕੇ ਤੋ ਆਈਲੈਂਡ ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੈ। ਹਮ ਚਲਤੇ ਹੈਂ, ਪਹਿਲੇ ਆਈਲੈਂਡ ਹੀ ਦੇਖਤੇ ਹੈਂ। ਬੜਾ ਐਕਸਾਈਟਡ ਹੂੰ ਮੈਂ ਉਧਰ, ਕਿਆ ਹੈ ਮੈਨੇ ਨਹੀਂ ਦੇਖਾ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਆਇਆ ਹੂੰ, ਆਪਕੇ ਸਾਥ ਹੀ ਹੈ, ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੀ ਦੇਖ ਰਹਾ ਹੂੰ। ਲੋ ਵੀ ਜਵਾਨੋ, ਇਹ ਲੈ ਜੀ। ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ, ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ, ਵਾਹ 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 ਵਾਹ, ਕਿਆ ਵੋ ਸਾਹਮਣੇ ਬੋਟਸ ਹੈ, ਸਪੀਡ ਬੋਟਸ, ਵੋ ਵੀ ਬੰਦੋ ਕੋ ਘੁਮਾਤੀ ਔਰ ਪੀਛੇ ਉਸਕੇ ਬੰਦੇ ਲਟਕੇ ਹੋਏ ਹੈ, ਵੋ ਯੈਲੋ ਯੈਲੋ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਬੰਦੇ ਲਟਕੇ ਹੋਏ ਹੈ ਜੀ। ਅਭੀ ਯਹਾਂ ਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਿਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਤਾ ਮੈਂ, ਦੂਰ ਹੈ ਕਾਫੀ, ਔਰ ਯਹਾਂ ਪਰ ਤੋ ਕੋਟੂਆਂ ਸ਼ੋਟੂਆਂ ਬਣ ਰਹੀਆਂ ਜੀ। ਇਹ ਵੇਖੋ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਹਿਰ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਕਿਤੇ ਮਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਗਿਆ? ਓ ਭਾਈ ਜਿੰਦਾ ਹੀ ਆ, ਵੇਖੋ ਹਾਂ ਉਹ ਜਿੰਦਾ ਹੀ ਹੈ, ਜਿੰਦਾ ਹੀ ਹੈ। ਦੇਖੇ ਜੀ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਬੰਦੋਂ ਕੋ ਬਾਂਧ ਕੇ ਤੋ ਅੰਦਰ ਤੱਕ ਲੈ ਕੇ ਜਾਤੇ ਹੈਂ। ਯੇ ਆਪ ਬਲੈਕ ਵਾਲੀ ਬੋਟ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਂ, ਉਸਕੇ ਪਿੱਛੇ ਜੋ ਰੈੱਡ ਰੈੱਡ ਆਪਕੋ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹਾ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਲਾਈਫ ਜੈਕਟਸ ਪਹਿਨੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਔਰ ਪਿੱਛੇ ਜੋ ਹੈ ਬੰਦੋਂ ਕੋ ਲੈ ਕੇ ਜਾਤੇ ਹੈਂ, ਉਸਕੇ ਉੱਪਰ ਵੋ ਕਿਆ ਹੈ ਬੈਲੂਨ ਹੈ ਵੋ ਹਵਾ ਵਾਲਾ ਜਿਸਕੇ ਉੱਪਰ ਬੈਠੇ ਹੈਂ, ਵੋ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਉੱਧਰ ਜੋ ਹੈ ਕਲਟੀ ਪਲਟੀ ਹੋ ਗਿਆ ਥਾ, ਉਹ ਅਭੀ ਵੋ ਸਾਰੇ ਵਿਚਾਰੇ ਅੰਦਰ ਗਿਰ ਗਏ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਸੇ ਦੁਬਾਰਾ ਜੋ ਹੈ ਰੀਲੋਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਹਾਂ, ਇਹ ਯੈਲੋ ਵਾਲਾ ਔਰ ਕਾਲੀ ਬੋਟ ਜੋ ਹੈ ਉਸਕੋ ਖਿੱਚਤੀ ਹੈ। ਵਾਹ, ਅਭੀ ਆਜ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਮੂਡ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਲਸ਼ ਪਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਆਇਆ ਹੂੰ, ਫਿਰ ਕਦੀ ਆਏਗੇ ਕੱਛਾ ਪੱਛਾ ਡਾਲ ਕੇ ਤੋ ਨਹਾਏਗੇ। ਔਰ ਦੇਖੋ ਜੀ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਕਾ ਗੁਕਲ ਬਣਾ ਹੁਆ ਹੈ, ਅਗਰ ਪਤੰਗ ਇਹ ਐਸੇ ਇਨੀ ਕੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਹੈ। ਲੈ ਜੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਕੇ ਕਰੀਬ ਹੀ ਹੈ ਹਮ ਲੋਕ, ਮੌਸਮ ਬੜਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੈ, ਧੂਪ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਹਵਾ ਕਾਫੀ ਅੱਛੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ।
जी एक ये साइड है जो सामने को जाती है और एक ये साइड है जो इधर अंदर घुस जाती है। अभी हम चलते हैं पहले इस साइड को, बाद में इधर जाएंगे। ये पानी आता है यहाँ तक आजकल पानी समंदर का नीचे, तो इसलिए यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं कि अभी भी रंबल जो गीला है नीचे रेत, तो पानी जो है थोड़ा पीछे को गया हुआ है, नहीं तो यहाँ पर और भी ज़्यादा ज़बरदस्त वाला सीन आता है, व्यू अच्छा आता है। तो आजकल पानी जो है पीछे को गया हुआ है, उतरा हुआ है समंदर का पानी, तो इस वजह से जो है ऐसा है। जी पहले ऊपर जाएंगे, ठीक है, एक ये रास्ता है, फिर इधर को जाएंगे। अभी पहले ऊपर चलते हैं, ऊपर से देखते हैं कैसा व्यू आ रहा है, क्या ले जी ऊपर चलते हैं। हम ऊपर पहुंच चुके हैं हाइट पे, यहाँ से आप देख सकते हैं ले जी। पानी कम होने की वजह से जो है ना ये सारी जगह सूखी पड़ी हुई है, नहीं तो पानी यहाँ पर तक आता है तो बहुत प्यारा लगता है। बहुत इंजॉय हो रहा है, बड़ा मजा आ रहा है, बहुत जबरदस्त। चलते हैं आगे, आगे देखते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया ये जगह सारा जो है ना यहाँ पर पानी होता है, अभी पानी का जो है समंदर का उतरा हुआ है, जिसकी वजह से है ना पानी नहीं है, इधर सूखा हुआ है। तो इंशाल्लाह ताला फ्यूचर में कभी आएंगे जब इधर पानी वानी ज़्यादा होगा तो फिर इसकी ब्यूटी एक बार अगेन एक्सप्लोर करूँगा मैं, जो कि देखने वाली होगी। वेडिंग भी होती है तो ये ब्राइडल गैलरी है। ये एक और रेस्टोरेंट है, लेकिन कोई है नहीं अंदर। स्विमिंग पूल पता था, रेस्टोरेंट
एक इधर स्विमिंग पूल है। यह जी सामने जो पार्टी वार्टी होती है सारा कुछ यहाँ पर भी आप अरेंज कर सकते हैं। बीच है ठीक है और सैंड है सारी नीचे रंबल है इधर ये बीच है। अभी तो हमने स्नो हॉल में इंट्रेंस नहीं की है, आई मीन इंटर नहीं हुए सर। Brother, where did you buy this sandwich? Or you make? Sandwich, 3 pieces, hummus, salat arabi, a fries, spicy, per ringgit. Oh, okay.
ਸਪਾਈਸੀ ਲੱਗ ਰਿਹਾ orang sudah buka.
अस्सलामुअलैकुम, काशिफ अली ब्लॉग में वेलकम करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज हम पहुँचे हैं जी एक वंडरफुल प्लेस पे, बहुत ही अमेजिंग जगह है, ठीक है। ये मलेशिया में सिमनी के अंदर है, ठीक है। चलते हैं, वाटरफॉल है, बहुत ही ज़बरदस्त है, नहाएंगे और बड़ा ही मज़े करेंगे। हाँ जी, आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, बेल आइकन को दबाना भी बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे भी बहुत ही मज़े वाली वीडियो आने वाली है, जो कि अगर आपने बेल आइकन ना दबाया तो हो सकता है कि मिस हो जाए। तो इंशाल्लाह ताला बहुत ही मज़े वाली वीडियो है, बेल आइकन को बिल्कुल भी आपने नहीं भूलना है दबाना, ठीक है, ज़रूर दबाइएगा। और चलते हैं आगे, आइए जी मेरे साथ। आपने देखा नीचे बहुत ही, आज छुट्टी का दिन है, संडे है, तो देखा कि कितना रश है और लोग आए हैं, एंजॉय कर रहे हैं, नहा रहे हैं। और प्लेस भी देखे कि बहुत ही ज़बरदस्त है, अमेजिंग प्लेस है। ऊपर चलते हैं, ऊपर चलते हैं और चल के देखते हैं वाटरफॉल, ठीक है, वाटरफॉल को देखते हैं और एंजॉय करते हैं। बहुत ही अमेजिंग जगह है जी, बहुत आप देख सकते हैं। तो ऊपर चलते हैं, पूछी तो नहीं है छोटी सी, तो मैं पता ही नहीं है कि वीडियो निकाल दी है कि नहीं निकाल दी है।
ले जी, यहाँ पर आपने देखा ये जो एरिया है, मुझे पता नहीं था फिशिंग का, ठीक है। ये लोग सिर्फ प्रैक्टिस करते हैं यहाँ पर। आप मैंने आप जैसे कि आपको दिखाया, ये लोग फिश पकड़ते हैं उसके बाद फिर वापस छोड़ देते हैं, ठीक है। यहाँ पर घर पे लेके जाना अलाउ नहीं है। ये यहाँ पर कह ले कि आप सिर्फ प्रैक्टिस करते हैं, और ये लोग शौकिया तौर पे आते हैं। इनको कोई मतलब यहाँ पर मलेशिया में ये नहीं है कि फ़िश नहीं मिलती है, बहुत ही सस्ती मिलती है। ये लोग शौकिया, मैंने उनसे बात की, उनसे पूछा कि आपने क्यों फ़िश जो है वापस छोड़ दी, तो उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ पर जो है फ़िश पकड़ते हैं हम लोग, फिर दोबारा छोड़ देते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है फ़िश को पकड़ना घर पर लेके जाना अलाउ नहीं है। जस्ट यहाँ पर ये लोग कह ले कि प्रैक्टिस करते हैं, फिश को पकड़ते हैं और छोड़ देते हैं। चलो जी, आगे का एरिया देखते हैं, आगे का एरिया कवर करते हैं।
जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जगह सारा जो है ना, यहाँ पर पानी होता है। अभी पानी का जो है समंदर का उतरा हुआ है, जिसकी वजह से है ना पानी नहीं है, इधर सूखा हुआ है। तो इंशाल्लाह ताला फ्यूचर में कभी आएंगे, जब इधर पानी वानी ज़्यादा होगा तो फिर इसकी ब्यूटी एक बार अगेन एक्सप्लोर करूँगा मैं, जो कि देखने वाली होगी। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जगह सारा जो है ना, यहाँ पर पानी होता है। अभी पानी का जो है समंदर का उतरा हुआ है, जिसकी वजह से है ना पानी नहीं है, इधर सूखा हुआ है। तो इंशाल्लाह ताला फ्यूचर में कभी आएंगे, जब इधर पानी वानी ज़्यादा होगा तो फिर इसकी ब्यूटी एक बार अगेन एक्सप्लोर करूँगा मैं, जो कि देखने वाली होगी। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जगह सारा जो है ना, यहाँ पर पानी होता है। अभी पानी का जो है समंदर का उतरा हुआ है, जिसकी वजह से है ना पानी नहीं है, इधर सूखा हुआ है। तो इंशाल्लाह ताला फ्यूचर में कभी आएंगे, जब इधर पानी वानी ज़्यादा होगा तो फिर इसकी ब्यूटी एक बार अगेन एक्सप्लोर करूँगा मैं, जो कि देखने वाली होगी। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जगह सारा जो है ना, यहाँ पर पानी होता है। अभी पानी का जो है समंदर का उतरा हुआ है, जिसकी वजह से है ना पानी नहीं है, इधर सूखा हुआ है। तो इंशाल्लाह ताला फ्यूचर में कभी आएंगे, जब इधर पानी वानी ज़्यादा होगा तो फिर इसकी ब्यूटी एक बार अगेन एक्सप्लोर करूँगा मैं, जो कि देखने वाली होगी। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जगह सारा जो है ना, यहाँ पर पानी होता है। अभी पानी का जो है समंदर का उतरा हुआ है, जिसकी वजह से है ना पानी नहीं है, इधर सूखा हुआ है। तो इंशाल्लाह ताला फ्यूचर में कभी आएंगे, जब इधर पानी वानी ज़्यादा होगा तो फिर इसकी ब्यूटी एक बार अगेन एक्सप्लोर करूँगा मैं, जो कि देखने वाली होगी। जैसा कि मैंने आपको बताया, ये जगह सारा जो है ना, यहाँ पर पानी होता है। अभी पानी का जो है समंदर का उतरा हुआ है, जिसकी वजह से है ना पानी नहीं है, इधर सूखा हुआ है। तो इंशाल्लाह ताला फ्यूचर में कभी आएंगे, जब इधर पानी वानी ज़्यादा होगा तो फिर इसकी ब्यूटी एक बार अगेन एक्सप्लोर करूँगा मैं, जो कि देखने वाली होगी।
I
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ਸਨੈਕਸ Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ਸਨੈਕਸ Thank you.